अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से सर्दियों में हम अपने घर वालों को और अपने बच्चों को इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है। सर्दियों में हवा सर्द होती है, रुक सी जाती है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, केरा, दमा इसके मसाइल बढ़ जाते हैं। हवा में जो ज़रात होते हैं वो ठहर से जाते हैं और इन्फेक्शन जो जरासीम होते हैं उनकी तादाद ज़्यादा हो जाती है। सर्दियों में क्योंकि दिन छोटे होते हैं, रातें लंबी होती हैं, तो हमारा ज़्यादातर वक्त घर के अंदर, ऑफिस के अंदर गुज़रता है, जिसकी वजह से इन्फेक्शन फैलने का ख़दशा ज़्यादा होता है। अगर एक बंदा बीमार होता है तो घर के सारे बंदे भी बीमार हो जाते हैं, क्योंकि इन्फेक्शन उस हवा के ज़रिए से फैल जाता है। अब बात ये है कि किस तरीके से हम अपने घर के बच्चों, बुज़ुर्गों और घर वालों को इस इन्फेक्शन से महफूज रख सकते हैं या उसको कम कर सकते हैं। तो मैं आज आपसे डिस्कस करूँगी 3 टिप्स, जिस पे अगर अमल कर लिया जाए तो हम बहुत सारे इन इन्फेक्शन को अपने अंदर लेने से बचा सकते हैं। तो नंबर 1 है हैंड हाइजीन। ये हैंड हाइजीन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को पता नहीं होता कि वो कहाँ पे और किस तरीके से हाथ लगा रहे हैं। कभी वो किसी चीज़ को छूते हैं, कभी वो अपने नाक पे हाथ लगाते हैं, कभी मुंह पे, और इस तरीके से वो ऐसी बहुत सारे जरासीम को अपने अंदर ले लेते हैं, जिसकी वजह से वो जब मुंह पे या नाक पे लगाते हैं तो वो जरासीम उनके अंदर जाके मसाइल पैदा करते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि अपने बच्चों को ये तरबियत दें कि वो हैंड वॉश करें, बार बार हाथ धोएं, कुछ भी खाने से पहले हैंड वॉश करें। सिर्फ कोरोना में ही हैंड वॉश ज़रूरी नहीं था, ठीक है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, इन सब में भी हाथ धोना बहुत ज़रूरी है। तो जो हमने तरबियत कोरोना के दौरान अपने बच्चों को, अपने बड़ों को बताई थी, इसमें भी हमने वही काम करना है कि हमने हैंड वॉश टेक्निक के बारे में बताना है। उसके उसी तरीके के 7 स्टेप्स हैं जो मैंने आपको अपनी पहले एक आने वाली वीडियो में पूरी टेक्निक बताई थी। उस पर ज़रूर अमल करें। इस तरीके से हम अपने बुज़ुर्गों को, अपने बच्चों को बहुत सारी ऐसी बीमारियां जो कि हमें नज़र नहीं आती और हम खाम इन हाथों के ज़रिए से अपने अंदर ले लेते हैं, जैसे कि कोरोना का स्प्रेड हुआ, तो इस वजह से हैंड वॉश करवाएं, उनको ये बार बार तरबियत दें और इस चीज़ से महफूज रहें। अब दूसरी बहुत इम्पॉर्टेंट टेक्निक है स्नीजिंग एटिकेट्स। जब भी छींक आए तो क्या करना चाहिए। होता यह है कि जब भी बच्चों को छींक आती है फ़ौरन इस तरीके से, ये गलत है। इस तरीके से तो जो भी नाक का सारा मवाद है वो हाथ पे लग गया और फिर हाथ से स्प्रेड हो गया। तो हमने उनको ये एटिकेट सिखाने हैं कि बच्चों, जब भी आपको छींक आए तो आपने क्या करना है। छींक के 2 स्टेप्स हैं। जब भी छींक आए तो अपनी कोनी को इस तरीके से करना है और यहाँ पे छींकना है, यानी इस तरीके से। इस तरीके से ये होगा कि हाथ पे नहीं लगेगा और जो भी है वो यहाँ पे होगा, जिसको हम बाद में रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो जब भी छींक आए इस तरीके से करना है। और दूसरा बड़ा जो पॉइंट है कि दूसरा हम किस तरीके से करें, अगर आपके पास रुमाल, टिश्यू मौजूद है तो उसको लें, उसके 4 फोल्ड करें और जब भी छींक आए करके उसको यहीं पे मवाद अंदर आ गया, आपने फोल्ड करना है और उसको वेस्ट कर देना है। तो इन 2 तरीक़ों से आप अपने बच्चों को स्नीजिंग एटिकेट सिखा सकते हैं और इन्फेक्शन से महफूज रह सकते हैं, स्प्रेड को रोक सकते हैं। ये था स्नीजिंग एटिकेट्स। अब हम बात करेंगे कफ एटिकेट्स। जब भी खांसी आती है तो आपने खांसना कैसे है। लोग अमूमन खांसते हुए या तो वैसे ही खांस लेते हैं या ये मुट्ठी बना के कर ये भी गलत है, क्योंकि मुंह के अंदर का सारा मवाद इस मुट्ठी पे आ गया, फिर वही कि हाथ के ज़रिए से फिर फैल गया। तो इस चीज़ के भी हमने अपने बच्चों को, अपने घर वालों को ये चीज़ बतानी है कि किस तरीके से हमने खांसना है, खांसते हुए कैसे, कौन सी टेक्निक इस्तेमाल करनी है। अगर रुमाल या कोई टिश्यू वगैरह अवेलेबल नहीं है तो उसी तरीके से खांसते हुए आपने कोनी का इस्तेमाल करना।
इस तरीके से आपने कोनी का इस्तेमाल करना है, हैंड का या मुट्ठी का इस्तेमाल नहीं करना। और अगर आपके पास टिश्यू या रुमाल मौजूद है तो उसके आपने ये 2 फोल्ड्स करने हैं और फिर इसी तरीके से सारा मवाद इसमें चला गया, अपने फोल्ड करना है और इसको वेस्ट कर देना है। यूँ इन छोटी सी मामूली सी टिप के ज़रिए से आप अपने घर के माहौल को सेहतमंद रख सकते हैं, अपने बच्चों को ये तरबियत दे के उनका ख्याल रख सकते हैं। ये सिर्फ सर्दियों में नहीं, गर्मियों में भी आपने इसी तरीके से ही करना है, क्योंकि हैंड वॉश है तो बहुत छोटी सी चीज़ लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत सारी मर्ज़ से बचा सकती है। गर्मियों में जब हैज़ा फैलता है तब भी हैंड वॉश इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। इसी तरीके से आप अपने बच्चों को ये और घर के तमाम अफराद को ये टिप्स के बारे में बताएं, बल्कि अमल करवाएं और अपने घर को सेहतमंद बनाएं। बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मेरी अगली आने वाली वीडियो का इंतज़ार करें।